नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक ब्लूटूथ स्पीकर जो कि लैंडमार्क का कंपनी का है और ये अभी चालू नहीं हो रहा है। देख सकते हैं, ये उसका मॉडल है LM-TBS 7007 और अभी चालू नहीं हो रहा है। मैं चालू करके दिखा देता हूँ आपको। ये इसका स्विच है, ये कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है ये। तो चलिए हम इसको खोल लेते हैं, क्या हुआ है देखते हैं। देख सकते हैं खुल चुका है और ये सॉरी घुमा लेता हूँ। देख सकते हैं लॉक है ये, तो इसको पहले खोल लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये खुल चुका है और इसको सर्किट है। तो पहले मैं चार्जर लगा के देख लेता हूँ। मेरे पास चार्जर है और चार्ज लगा के देखता हूँ इसमें हो क्या रहा है। जैसा कि देख सकते हैं, चार्जर लगाने के बाद ये लाइट जल रहा है, चार्ज हो रहा है लेकिन चालू नहीं हो रहा है। ये इसका ऑन ऑफ बटन है, कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है। ये ऑन किया मैंने, कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। ऑफ करने पे कुछ रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। तो चलिए चेक कर लेते हैं पहले क्या क्या दिक्कत है। मैं चेक कर लेता हूँ, उसके बाद बताता हूँ आपको क्या दिक्कत है। और एक मिनट, हम इसको शॉर्ट करके भी देख सकते हैं अगर स्विच में, क्योंकि स्विच भी इसका स्विच भी बहुत ढीला हो चुका है इसका। एक बार स्विच को भी शॉर्ट करके देखते हैं क्या हुआ है। सॉरी, एक हाथ से पकड़ा हूँ इसको, बन नहीं पा रहा है थोड़ा सा। यहाँ डेस्कटॉप दो और एक 3 पीस है। सॉरी, देख सकते हैं दोस्तों, शॉर्ट करने इसका जो लाइट है वो जल रहा है और ये चालू हो चुका है। एक बार और करके देखते हैं क्या हो रहा है। 26 में जैसे कि देख सकते हैं, ये मैं यहाँ से शॉर्ट करके देख रहा हूँ स्विच को। सॉरी, देखिए दोस्तों, इसका ब्लू वाला लाइट जो है नहीं जल रहा है अभी। मैं अभी दो बटन को शॉर्ट कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ से इन दोनों बटन को मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, इसको और इसको। Welcome to connect with और देख सकते हैं इसका सॉरी ब्लू लाइट जो है जल रहा है। 0 के जगह हम 2 लगा लेना बस। जी है ना, G5S। Welcome to connect with Landmark speaker. ये हो गया इसी में। तो ठीक है दोस्तों, इसका हम स्विच को 2 लगा लो। इसका स्विच को हम चेंज कर लेते हैं। G5S इस स्विच में प्रॉब्लम है और कुछ नहीं है, ये सब ओके है, इसका सारा चीज़ ओके है। इसका स्विच चेंज कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, हमने इसे निकाल दिया है, ये छोटे से पिन को स्विच को, और इसकी जगह पे हम दूसरा रिप्लेस करेंगे।
देख सकते हैं इसके जगह पे हम ये वाले रिप्लेस करने वाले हैं, ये वाला। तो ठीक है दोस्तों, मैं लगा लेता हूँ पहले तो, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, मैंने इसको लगा दिया है और अब इसको चालू करके देख रहे हैं। Welcome to connect with landmark speaker. देख सकते हैं ये चालू हो चुका है और इसको ब्लू वाला लाइट जो है वो जल रहा है। Bluetooth mode. देखिए जो अच्छे से चल रहा है दोस्तों। एक बार हम इसमें चार्जर लगा के दिखाते हैं आपको क्या हो रहा है। देख सकते हैं अब ग्रीन लाइट भी चालू हो गया है। अब पेयरिंग रेडी टू पेयर आ गया है इसमें, देखिए पेयरिंग होने के लिए रेडी हो गया अभी। और इसमें हम कनेक्ट करते हैं चार्जर को और देख सकते हैं दोस्तों चार्जिंग भी हो रहा है ये। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों ये बन चुका है, तो हम इसको अब चालू कर लेते हैं। Welcome to connect with landmark speaker. देख सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और शेयर करना भी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।